आज मैं किसी इलेक्ट्रिक पोल पर गिरूंगी। अरे आज तो तूफान आ रहा है। तैयार हो जाओ, मैं आ रही हूँ। अगर तुम गिर गई तो पूरा एरिया डार्क हो जाएगा। फिर पूरी कॉलोनी अंधेरे में होगी। कोई हमें बचाओ। इतना पैनिक क्यों रे? लाइटनिंग आ रही है। करंट सेफली ग्राउंड में चला गया। वाह, लाइट भी सेफ और पोल भी।